शाम हो चुकी है और अभी हम लोग पहुंच चुके हैं इस वाटरफॉल के पास। टाट फैन ऐसा कुछ तो भी नाम है। इट्स अ व्यू पॉइंट। क्या बात है, हार्ट बना रखा है। ये है भाई यहाँ का वाटरफॉल। जोरदार व्यू पॉइंट है यार। तो नीचे भी जाके बैठ सकते हैं, वहाँ से भी अच्छा व्यू मिलेगा। बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही पानी की, मतलब बहुत कम पानी है, पूरा बिल्कुल वाइट मिल्की वाटर। क्या बात है, ये तो सही लगा यार। व्यू पॉइंट तक इन्होंने इतना बढ़िया रास्ता बना दिया है और सीधा आप आके अपना व्यू पॉइंट पे बिल्कुल आराम से चल के आया, कोई हाइक नहीं कुछ नहीं।